हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे कि सर्दियों में होने वाली खांसी, जुकाम, सर में दर्द या किसी भी प्रकार की परेशानी सर्दी के कारण, तो उस कंडीशन में हम घरेलू तरीके से कैसे इलाज कर सकते हैं। आज मैं आपको कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताने जा रहा हूँ कि आप ये चीज़ें यूज करके, इस्तेमाल करके आप सर्दी से बचे रह सकते हो। खांसी और जुकाम के घरेलू इलाज बेहद प्रभावी होते हैं क्योंकि ये प्राकृतिक और सुरक्षित होते हैं। टोटल में आपको 10 नुस्खों के बारे में बताने जा रहा हूँ। पहला, आप अदरक और शहद का सेवन कर सकते हैं। अदरक का रस निकालें और इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं। इससे खांसी में राहत मिलती है और गले की खराश ठीक होती है इससे। दूसरा, हल्दी वाला दूध पिएं, इसको हम गोल्डन मिल्क के नाम से भी जानते हैं। 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाएं और गुनगुना दूध का सेवन करें। यह सर्दी जुकाम को ठीक करता है और इम्यूनिटी को मजबूत करता है। तीसरा, तुलसी और अदरक का काढ़ा बनाएं। कैसे बनाएं? पानी में तुलसी के पत्ते, अदरक और काली मिर्च डालकर उबालें। स्वाद के लिए शहद मिलाएं। इससे क्या क्या फ़ायदा होगा? यह सर्दी में आई गले की सूजन को दूर करता है, गले की खराश को ठीक करता है। चौथा, भाप लें, स्टीम इनहेलेशन। कैसे लें? गर्म पानी में नीलगिरी तेल या पुदीने की पत्तियां डालें और भाप लें। इससे बंद नाक को आराम मिलता है और गले की खराश और बंद गला भी ठीक होता है। पांचवा, नमक के पानी से गरारे करें। गुनगुने पानी में थोड़ा नमक मिलाकर गरारे करें। इससे क्या होगा? यह गले की खराश और सूजन दोनों में राहत देता है। छठवां, लहसुन का सेवन करें। कच्चे लहसुन की 1 या 2 कलियां चबाएं या इसे सूप में डालकर इस्तेमाल कर सकते हैं, पी सकते हैं इसको। इससे क्या क्या फ़ायदा होगा? यह एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर होता है जो खांसी और जुकाम को ठीक करता है। 7वां, गरम सूप पिएं। चिकन सूप, अदरक सूप या सब्जी में सूप में काली मिर्च और लहसुन डालें। इसे थोड़ी देर आग पर पकने दें। जब थोड़ा हल्का सा लाल हो जाए तब इसको आग से नीचे निकाल लें। क्या क्या फ़ायदा होगा? यह गले को आराम देता है और शरीर को गर्म रखता है। 8वां, आंवला और शहद का सेवन करें। आंवला का रस निकालकर उसमें शहद मिलाएं और पिएं। आंवला में उच्च कोटि का विटामिन सी होता है जो इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करता है, जिससे सर्दियों में होने वाली सर्दी, जुकाम, खांसी इत्यादि में हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता में आराम मिलता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। गुड़ और अदरक का सेवन करें। अदरक के छोटे छोटे टुकड़ों को गुड़ के साथ उबालें और इसका गुनगुना पानी का सेवन करें। इससे आपके गले में जमा बलगम साफ हो जाएगा, बलगम निकालने में मदद करता है। 10वां, हर्बल चाय पिएं। चाय में तुलसी, अदरक, दालचीनी और काली मिर्च डालें। इससे सर्दी और जुकाम दोनों में राहत मिलती है। तो यह थे दोस्तों कुछ घरेलू उपाय सर्दियों में ठंड से बचने के लिए, सर्दी, जुकाम, खांसी को ठीक करने के लिए। तो इसके अलावा अतिरिक्त क्या क्या सुझाव हैं सर्दियों में आप जो आप कर सकते हैं? ज़्यादा से ज़्यादा आराम करें, गुनगुना पानी पीते रहें, मसालेदार और ठंडी चीज़ों से बचें, शरीर को गर्म रखें और ठंडी हवा से बचें। इन घरेलू उपायों को अपनाकर खांसी और जुकाम से जल्दी राहत पाई जा सकती है। यदि समस्या ज़्यादा बनी रहती है तो डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। धन्यवाद। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। अगर आपको किसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। अगर किसी भाई को शहद, आंवला पाउडर, दालचीनी पाउडर, काली मिर्च, लौंग इत्यादि बाई करनी है, खरीदनी है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से बाई कर सकते हैं।